नमस्कार, मैं हूं यश खुराना। स्वागत है आपका डॉक्टर कार्यक्रम में। बदलते परिवेश, बदलती परिस्थितियां, बदलती समय सारणी, बदलता खान पान जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देता है। इसके साथ साथ स्वास्थ्य में भी बदलाव देखने को मिलता है, लेकिन एक ऐसा बदलाव है जो हर किसी को परेशान करता है। वो बदलाव मौसम बदलने के बाद शरीर के तापमान में देखने को मिलता है। मौसम बदलते ही बुखार हो जाना, खांसी शुरू होना, गले में सूजन, जलन, सिर दर्द रहना, इस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके इतर पेचीदा बात तो यह है कि कोरोना काल चल रहा है। कोरोना के मामले भी कहीं ना कहीं एक भय पैदा कर रहे हैं, एक डर पैदा कर रहे हैं। इसी विषय पर विस्तार से बात करेंगे। इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए होंगे डॉक्टर योगेंद्र कुमार द्विवेदी। जानेंगे कि मौसमी बुखार कितना खतरनाक होता है, इससे कैसे बचें, इसका स्थायी इलाज है क्या, शरीर का तापमान कितना होना चाहिए सामान्यतः, लगातार बुखार होने का मतलब क्या हम समझे, इसके संकेत क्या है, जानेंगे सब कुछ। लेकिन इसके इतर आपको एक जानकारी और बता देते हैं। अगर आपको भी बुखार, खांसी, जुकाम है तो हमें कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए, सवाल पूछिए, सलाह लीजिए। लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश होते रहेंगे। अगर आपके जहन में इस विषय से जुड़ा कोई भी सवाल आता है, इसके मुतालिक कोई भी सवाल आता है, आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश होते रहेंगे। आप हमें कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए, सलाह लीजिए और हम इस पर विस्तार से बातचीत इसलिए करेंगे ताकि आप तक सही जानकारी पहुंच सके। इसका मतलब ये है कि जो समाज में तरह तरह की जो भ्रांतियां फैली हुई है, अलग अलग तरह की, या फिर कहें कि अज्ञानता कहीं ना कहीं इंसान को भीतर से मार देती है जब ज्ञान पूरी तरीके से किसी एक विषय पर, एक विशेष विषय पर नहीं होता तो। लेकिन ऐसे में यहाँ पर बड़ा सवाल यह है कि सही जानकारी होना बहुत जरूरी है। इसलिए हम इस खास कार्यक्रम में बैठकर विस्तार से चर्चा करते हैं, दर्शक सवाल पूछते हैं ताकि आप तक सही जानकारी पहुंच सके। हो सकता है कि किसी दर्शक ने जो सवाल पूछा हुआ आपके मन में भी हो, तो इसी से जुड़ा हुआ जो भी आपके जहन में सवाल आता है कि खांसी क्यों रहती है, क्या इसका इलाज कोई संभव है, या फिर इसके लिए कौन सी पद्धति अपनानी चाहिए, एलोपैथी की तरफ जाना चाहिए, होम्योपैथी की तरफ जाना चाहिए, या फिर आयुर्वेदिक इलाज करवाना चाहिए, तरह तरह के जो सवाल हैं वो जहन में आना लाजमी है। लेकिन ऐसे में यहाँ पर देखिए, लगातार जो सवाल बने रहते हैं, चूंकि मौसम बदल रहा है और व्यक्ति का जो जीवन है वैसे बदल चुका है, चूंकि खान पान से लेकर समय सारणी हर चीज बदल चुकी है। ऐसे में बुखार होना लाजमी है, स्वाभाविक है। तो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश होते रहेंगे। अगर आपके जहन में कोई भी सवाल आता है कि बुखार क्यों होता है, इसका इलाज क्या होता है, सलाह कैसे लीजिएगा और किस तरह से दवाइयों का आप खा सकते हैं, उसको ग्रहण कर सकते हैं, इन सब विषयों पर बातचीत करेंगे। आपको बता दें कि कार्यक्रम का सिलसिला अब आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ डॉक्टर योगेंद्र कुमार द्विवेदी जुड़ चुके हैं। योगेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत खबरफास्ट पर। धन्यवाद खुराना साहब, धन्यवाद जी। योगेंद्र जी, देखिए, सबसे पहला एक बुनियादी सवाल ये है कि लगातार अगर बुखार हो तो इससे क्या समझें, इसका संकेत क्या है और इसका इलाज क्या है? देखिए खुराना साहब और मेरे पूरे सारे दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार। मैं बताना चाहूंगा कि जैसे आज मौसम बदल रहा है, गर्मी की तरफ सर्दी की तरफ बढ़ रहा है, सर्दियां भी बढ़ती चली जा रही हैं जी। तो ऐसे मौसम में वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन की संख्या बहुत बढ़ जाती है जी। क्योंकि ठंडे समय में वायरस ज्यादा पनपते हैं, नए नए तरह के वायरस भी आते हैं। और फिलहाल जैसा कि हम सब लोग जानते ही हैं कि इस समय कोरोना वायरस का एक भयंकर रूप चल रहा है हमारे पूरे देश में। और जितने भी वायरल, बाकी दूसरी बात, मौसम बदलता है तो लोग प्रिकॉशंस कम लेते हैं, कपड़े भी ढंग से नहीं पहन पाते, कम कपड़े पहनकर बाहर निकलते हैं। और खास तौर से इस बदलते मौसम में बच्चों के लिए और जो सीनियर सिटीजन हैं 60 साल से बड़े, उनके लिए बहुत ही खतरा रहता है जी। बच्चे नासमझ होते हैं और 60 साल के ऊपर जो लोग होते हैं उनको साथ से पहले से ही कई तरीके की बीमारियां, की ब्लड प्रेशर है, शुगर की बीमारी है, दमे की बीमारी है। तो इन सब के लिए बदलता मौसम बहुत ही खतरनाक होता है, तो इनको इन्फेक्शन होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और बच्चे हैं घर के बाहर निकल जाते हैं, ठंड को एक्सपोज हो जाते हैं। तो दो तरह के इन्फेक्शन बहुत कॉमन है समाज में, एक वायरल इन्फेक्शन और एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो इस समय वायरल इन्फेक्शन में कोरोना बहुत ज्यादा फैल रहा है और दूसरा वायरल इन्फेक्शन जो हमारा पूरे देश भी देख रहा है कि डेंगू भी बहुत फैल रहा है जी। इन दिनों में आजकल। और दोनों ही बीमारियां बहुत खतरनाक हैं और दोनों ही बीमारियों के लिए जो प्रिवेंशन है, रोकथाम है, वो सबसे मोस्ट ज्यादा इम्पोर्टेंट है बजाय कि इलाज कराने के। जी। और दोनों ही बीमारियों में सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि हम किसी भी तरीके से ऐसे लोगों के संपर्क में ना आए जिनको जरा भी कोई सिम्टम्स हो रहा है। उसके बाद भी अगर हम लोगों को बुखार होता है तो जैसे कि आमतौर पे वायरस जो होता है वो नाक और मुंह के जरिए ही शरीर में प्रवेश करता है।
तो जब इस बुखार की जो शुरुआत होती है, ये नाक पे सनसनाहट होगी, गले में खराश होगी और उसके बाद में फिर बुखार होना शुरू हो जाएगा। जी तो 2-3 दिन बुखार रहेगा, तो और कोरोना के बुखार में उसके बाद खांसी शुरू हो जाएगी और उसी समय आदमी को सचेत हो जाना चाहिए और डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। बिल्कुल, सबसे बड़े जो दवाई है ये है कि आप किसी के संपर्क में ना आए, चाहे डेंगू हो रहा हो या फिर कोरोना हो रहा हो या फिर किसी को बुखार क्यों ना हो रहा हो। योगेंद्र जी, इस वक्त हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गए, उनका सवाल ले लेते हैं, फिर बात को कंटिन्यू करेंगे। आलोक वर्मा हमारे साथ जुड़े मथुरा से। आलोक वर्मा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका सवाल क्या है? सर हेलो। आलोक वर्मा जी, हम आपकी आवाज सुन पा रहे हैं, आप सवाल पूछिए। हाँ सर, हमारा क्वेश्चन ये है जी। कि हाउ टू डिफरेंशिएट बिटवीन कोरोना फीवर एंड अनदर फीवर। नंबर 2, मुझे फीवर आया था लेकिन वो 2 दिन में ठीक हो गया। जी ठीक है सर। उसके बाद मुझे हल्का सा बैक में पेन नजर आता है, पीठ में, जैसे जो पीछे का एरिया होता है मसल्स का, जहाँ पे आपकी पसलियां वगैरह होती हैं, जी वो हल्का सा पेन लगता है, ज्यादा नहीं। तो सर इसको क्या मान सकते हैं? क्या कोई वैसा न्यूरल प्रॉब्लम हो सकती है या कोई वैसी चीज है? बुखार आया था सर 3-4 दिन पहले, फिर ठीक हो गया था, खत्म हो गया। हमने खाली डोलो खाई थी मेडिसिन। देखिए, एक तो आपने बिल्कुल ठीक काम किया कि ऐसे दोनों ही बुखारों में जो दवाई लेनी चाहिए हर इंसान को, तो केवल पैरासीटामोल की गोली ही लेनी चाहिए। सुबह दोपहर शाम पैरासीटामोल की गोली लें और जब फिर उसके बाद में जब भी बुखार आए पैरासीटामोल की गोली लें। जब बुखार तेज हो जाता है तो ठंडे पानी से पूरे बदन को पोंछ के ही बुखार उतारना है। किसी और तरह की जो दवाइयाँ, जो बुखार उतारने की दवाइयाँ होती हैं, आइबुप्रोफेन या और, वो नहीं लेनी चाहिए क्योंकि वो किसी बुखार में नुकसान कर सकती है। जो डेंगू का बुखार होता है उसका शुरू से ही काफी तेज आता है। उसमें आंखों में दर्द, बहुत खास तौर से आंखों के पीछे बहुत तेज दर्द होता है, सिर में बहुत दर्द होता है और बुखार 102-103 तक पहुंच जाता है जी। और दूसरी पहचान डेंगू के बुखार की ये होती है, इसमें जोड़ों में बहुत ज्यादा दर्द होता है। आदमी जोड़ों के दर्द से बहुत परेशान होता है और 2-3 दिन बुखार होने के बाद डेंगू बुखार में बदन में लाल लाल चकत्ते पड़ जाते हैं, खास तौर से पैरों में और हाथों में। तो डेंगू बुखार के लिए और कोरोना बुखार दोनों के लिए इस समय टेस्ट मौजूद होते हैं और डेंगू बुखार में जो खास बात होती है कि प्लेटलेट्स जो है काफी कम हो जाते हैं। अगर आप ब्लड टेस्ट कराएंगे तो प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, कम आ रहे हैं, तो आपको एक डेंगू का एंटीबॉडी टेस्ट कराना होगा जो कि एक कंफर्मेटरी टेस्ट होगा। कोरोना के केस में शुरू में आपको बुखार आता है, उसके 2-3 दिन बाद फिर आपको थोड़ी थोड़ी खांसी शुरू हो जाती है। खांसी शुरू होने के बाद में उसके बाद फिर सांस फूलने लगती है। सांस फूलने लगती है तो वो एक चिंताजनक स्थिति होती है और आपको उसी वक्त एक्शन लेना होगा। लेकिन अगर बुखार और खांसी और सांस नहीं फूल रही तो कोरोना से इतनी डरने की बात नहीं है। कोरोना भी एक नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन होता है जो समय के साथ रह जाता है और अगर आपको कोई साथ में कोई और पुरानी बीमारी नहीं है तो पूरी संभावना है कि आप कोरोना से बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। या 60 साल से ऊपर है तभी आपको खतरा है। जो सिम्टम्स आपने बताया वर्मा जी मुझे, तो उससे लगता है ये एक नॉर्मल वायरल फीवर था आपको, जो अब ठीक हो गया। तो आपको कोई डरने की बात नहीं है, ना आपको डेंगू है ना आपको कोरोना। चलिए आलोक वर्मा जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए, सवाल पूछने के लिए। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, रामचंद्र जींद से। रामचंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका सवाल क्या है? सर जी, मेरा सवाल ये है जी। ये डॉक्टर मरीज को देखते हैं ना जी ये टेस्ट लिखते हैं जी जी जिस बीमारी का टेस्ट होता है ना उसकी 10 बीमारियों का टेस्ट लिख देते हैं जी और इनको कमीशन मिलता है उस लैब से। हेलो, हाँ जी, हाँ जी, सुन रहा हूँ। आप सुन रहे सवाल पूरा? आप इस बात को सुनेंगे नहीं, मेरे को पता है। नहीं सुन लिया, मैं जवाब भी दूंगा। नहीं, जवाब नहीं, आप सुनो ना पूरी जी। बात। रामचंद्र जी, आपका अगर इस विषय से जुड़ा कोई सवाल है तो आप सवाल पूछ सकते हैं। अगर कोई टेस्ट है बीमारी का, जी 10 एक बीमारी है उसको और 10 बीमारियों को टेस्ट लिखते हैं और जी। उन लेबोरेटरी से कमीशन लेते हैं। देखिए रामचंद्र जी, मैं आपको बताता हूँ, मरीज कोई बीमारी थोड़ी बताता है, मरीज से लक्षण बताता है अपने, और एक लक्षण जो है बहुत सी बीमारियों में होता है। तो जब आप डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर का अपना दिमाग लगाएगा
ये लक्षण किस किस बीमारी में हो सकते हैं, इसी से टेस्ट कराएगा। जब आप खुद बीमारी बता रहे हैं तो डॉक्टर टेस्ट क्या करेगा? डॉक्टर कमीशन के लिए टेस्ट नहीं कराते हैं। अभी आप खाली एक बीमारी का टेस्ट करा लिया, वो नेगेटिव आ गया, कल को आप कहेंगे डॉक्टर को समझ में नहीं आ रहा है। तो डॉक्टर को आप सिर्फ लक्षण बताते हैं, लक्षण के आधार पर कई बीमारियां हो सकती हैं, उनको अलग अलग करने के लिए मरीज डॉक्टर टेस्ट कराता है। ऐसी कोई कमीशन की बात नहीं होती है। चलिए रामचंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। डॉक्टर साहब, एक फीवर है रेमिटेंट फीवर, ये क्या होता है? रूमेटिक फीवर, रेमिटेंट फीवर तो जो फीवर बार बार आ रहा है जी, किसी के आदमी को रिपीट हो रहा है बार बार, उसको रेमिटेंट फीवर जी जी। रेमिटेंट फीवर का मतलब हो रहा है कोई फीवर हो रहा है, या तो वो ठीक नहीं हो रहा है, या मरीज किसी कोई जी। पेशेंट जो है वो बार बार इन्फेक्शन ले रहा है, या तो उसका एक बार इन्फेक्शन ठीक नहीं हो पा रहा है जी, या वो दोबारा इन्फेक्शन कर रहा है। अगर उस मरीज को बार बार इन्फेक्शन हो रहा है, इसका मतलब उसकी इम्यूनिटी कहीं ना कहीं कमजोर है। सारे वायरल फीवर में इम्यूनिटी का बहुत बड़ा रोल है, इसीलिए सारा जोर जो है कोरोना में भी और डेंगू में इम्यूनिटी पे ज्यादा दिया जाता है। आप स्वस्थ खाना, अच्छा खाना, अच्छे से अच्छा खाना खाएं, गर्म पानी पिएं, नमक के गरारे करें, जिंक लें, और जो देसी चीज है जैसे हल्दी का बहुत प्रयोग है, गिलोय का बहुत प्रयोग है, इससे इम्यूनिटी बढ़ती है। तो ये इन सब वायरल फीवर को रोकने में बहुत सहायक है। और बाकी किसी आदमी को बहुत तरह फीवर आया तो जो पुराने बुखार की जो जितने भी टेस्ट हैं वो करा के देखने पड़ेंगे, कोई उनको क्रॉनिक इलनेस तो नहीं हो रही है, कोई पुराना बुखार तो नहीं है, कहीं कोई बॉडी में इन्फेक्शन तो नहीं चल रहा अंदर ही अंदर। जी योगेंद्र जी, इस वक्त हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गए हैं, राज सिंह। राज सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, आपका सवाल क्या है? जी यस, सबसे पहले तो मैं खबर पास का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, जो आपने एक ये पहल चलाई है, वो बहुत बढ़िया पहल है। और डॉक्टर साहब से मेरा एक सवाल है। जी, मैं आज से 2 महीने पहले कोरोना पॉजिटिव हो गया था जी, तो उसके बाद अब मैं बिल्कुल फिट हूँ, लेकिन कई बार मेरे को ऐसा होता है कि जैसे कि गले में अभी भी कुछ अड़ जाता, जैसे कि कुछ अड़ गया है गले के अंदर जी। जैसे मैं खाना खा लेता हूँ, खाना खाने के बाद जब मैं लेटता हूँ तो गले में आके कुछ फंस जाता है जी। तो इसके रामचंद्र जी, ये जो आपको हो रहा है ये एक एलर्जिक फिनोमेना है। इस समय मौसम बदलता है, गर्मी से सर्दी आती है, और दूसरी बात ये त्योहारों का सीजन है, तो इस समय प्रदूषण का लेवल बहुत हाई है। हवा में धूल की भी बहुत है और पॉल्यूटेंट्स भी बहुत है, तो ये थ्रोट को, गले को जो है इरिटेशन करते हैं, और उसकी वजह से आपको हल्की खांसी हो जाती है। इसके लिए सबसे अच्छी चीज यही है कि आप नमक के गरारे करते रहें, और सोने से पहले एक बार भाप का भपारा लिया करिए, वो आपको बहुत फायदा करेगा। जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। चलिए राज सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। डॉक्टर साहब, इस आपने प्रदूषण का इसमें जिक्र किया, इस शब्द का जिक्र किया, इसको थोड़ा अगर इसको सवाल के नज़रिए से देखें तो प्रदूषण का जो स्तर है, जिस तरह से लगातार बढ़ रहा है, और प्रदूषण के जो कण हैं हमारी इम्यूनिटी को किस हद तक प्रभावित कर सकते हैं? प्रदूषण बहुत ही खतरनाक है, और जो छोटे छोटे प्रदूषण के कण होते हैं वो नाक के और मुंह के जरिए जाते हैं और सांस की नली पे जम जाते हैं। और दूसरी बात, वो जब अंदर जाते हैं तो एक तरह की एलर्जिक रिएक्शन करते हैं, और उसके जो सांस की नली वो सिकुड़ भी जाती है, और उसमें एक सीक्रेशंस होते हैं वो बढ़ जाते हैं, इससे सांस लेने में परेशानी होती है। तो जितनी भी जो सांस से संबंधित बीमारियां होती हैं, चाहे वो दमा हो, चाहे वो ब्रोंकाइटिस हो, चाहे ब्रोंकियोस्टैसिस हो, उन सबका इंसिडेंस बहुत बढ़ जाता है और मरीज को सांस लेने में बहुत तकलीफ हो जाती है। तो जितने भी वायरल इन्फेक्शन हैं वो और ज्यादा सीवियर होने की संभावना रहती है प्रदूषण की वजह से। जी डॉक्टर साहब, इस वक्त हमारे साथ 2 दर्शक जुड़े हैं। सबसे पहले एक दर्शक का हम सवाल लेते हैं। रमेश हमारे साथ जुड़े हैं। रमेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, आपका सवाल क्या है? हेलो जी रमेश जी, हम आपकी आवाज़ सुन पा रहे हैं, आप सवाल पूछिए। हाँ जी, मेरे ना ये डायबिटीज है 10 साल से। जी जी। तो अब 4-5 दिन से माड़ी ही खांसी उठती है, थोड़ी ही बिल्कुल। जी जी। और फिर उसमें ना फिर वो खून आता है। अच्छा। हाँ जी। आपको सबसे पहले तो अपनी डायबिटीज चेक कराइए। दूसरा, आपको ये देखना चाहिए बुखार है कि नहीं है। तीसरा बात ये ब्लड प्रेशर चेक कराना चाहिए। तो जो आपको खून आ रहा है वो बढ़ी हुई शुगर की वजह से भी आ सकता है, और अंदर लाइन कोई इन्फेक्शन आपको हो रहा हो, अगर खांसी वासी ज्यादा तो सीने का एक्सरे करा के देखना पड़ेगा। और तीसरा, जो ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, ब्लड प्रेशर की वजह से भी खून आ सकता है।
तो आपको इन तीनों चीजों के लिए इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, और कुछ तीनों में से कोई भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से ब्लड आ रहा है। मेरा 10 साल पहले वो टीबी हो गई थी जी। और खून की? हाँ, नहीं वैसी उल्टी खून आना अलग बात है, उल्टी होना अलग बात है। बिल्कुल उल्टी तो कोई उल्टी नहीं आती जी, उल्टी नहीं आती। तो कफ में आता है खून? वो कफ में जैसे मड़ी हल्की जैसे तरासी नहीं होती गले में नुकर कर से भाव है। तो आपको एक बार जांच करानी पड़ेगी, शुगर की जांच कराइए और सीने का एक एक्सरे करा के देखिए आप। हाँ, शुगर की जांच कराई थी उनने, फिर वो डोज बढ़ा दी, बोला शुगर की, उससे भी हो जाए, बोला भाप ले। वो भाप अपनी जगह ठीक है, एक्सरे करवा के और देख लीजिएगा सीने में कोई इन्फेक्शन तो नहीं जिसकी वजह से ब्लड आ जाता है। एक्सरे में तब तक कोई धब्बा नहीं आया, ये बताए डॉक्टर ने। धब्बा नहीं है तो फिर ज्यादा गले में इन्फेक्शन हो जाता होगा, उसकी वजह से गले की वो मेम्ब्रेन से ब्लड आ जाता होगा, जोर से खराश करते हैं उससे ब्लड आ जाता है। फिर डॉक्टर ये बोला जी, बोला सुबह मलगम चेक करा, मलगम आती नहीं, सुबह कराऊं कैसे चेक? हाँ शुगर तो मैं भी बता रहा हूँ, शुगर तो चेक कराना ही पड़ेगा आपको। शुगर तो चेक करा रहे, मलगम का होता मलगम। हाँ उनका मतलब यही है, वो सीने में इन्फेक्शन सोच रहे हैं, जो ठीक बता रहे हैं डॉक्टर। बलगम टेस्ट करा के पता आ जाएगा सीने में कोई इन्फेक्शन तो नहीं होगा जिससे ब्लड आ जाता है। फिर वो सर्व आता तो नहीं बलगम सुबह कई बार। चलिए रमेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। एक और दर्शक हमारे से जुड़ गए हैं, महेश। महेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका सवाल क्या है? हेलो जी महेश जी, हम आपकी आवाज सुन पा रहे हैं, आप सवाल पूछिए। हाँ, आवाज आ रही है। जी महेश जी, हम आपकी आवाज सुन पा रहे हैं, आप सवाल पूछिए। जुकाम और खांसी है। जुकाम और खांसी है? हाँ जी। कितनी उम्र है आपकी? उम्र कितनी होगी आपकी? उम्र होगी मेरी 75 साल। तो ये जो जुकाम खांसी हो रही है ये मौसम की वजह से ही हो रही है, तो आप गर्म पानी लीजिए और नमक के गरारे कर लीजिए और कोई कफ सिरप ले लीजिएगा और एक एंटी एलर्जिक दवाई ले लीजिएगा कुछ भी। ठीक है जी, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए महेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। योगेंद्र जी, एक सवाल ये है कि मौसम बदलते ही, चूँकि मौसम के बारे में हमारे दर्शक ने एक सवाल पूछा था, मौसम बदलते ही फीवर हो जाता है, जुकाम होता है, खांसी होती है, नाक बहने लगती है, नाक बंद रहती है, तो इसका स्थायी समाधान हम क्या खोजें कि मौसम चाहे बदले या फिर ना बदले, हमारे शरीर पर उसका कोई असर ना हो, इसका स्थायी इलाज हो, हमारी इम्यूनिटी मजबूत रहे, कोई इसका असर ना पड़े मौसम बदलने के बाद? उसमें एक तो सबसे ज्यादा जरूरी है हम अपने लोग खान पान पे बहुत ध्यान दें जी। शुद्ध खाएं, सादा भोजन करें, हाई इम्यूनिटी वाला प्रोटीन डाइट अच्छी लिया करें हम लोग, और खासतौर से जिंक लिया करें। जिंक का बहुत बड़ा रोल होता है इम्यूनिटी में जी। जिंक की टैबलेट्स आती है, जिंक लें। जिंक सुबह शाम मॉर्निंग फ्रेश वॉक करें जी। और एक नींद का बहुत बड़ा रोल है, हम लोगों को नींद पूरी लेनी चाहिए। अगर हम प्रॉपर नींद लेंगे उससे भी हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बहुत बढ़ती है जी। एक स्वस्थ आदमी कम से कम 7-8 घंटे की नींद पूरी लेनी चाहिए जी। उसके बाद भी अगर और कुछ मल्टीविटामिन आते हैं, मल्टीविटामिन की गोली रोज एक गोली कम से कम लेनी चाहिए। बहुत नाम से आती है मल्टीविटामिन। जी योगेंद्र जी, क्या जो आपने बताया कि मल्टीविटामिन लेने चाहिए, जिंक लेनी चाहिए, क्या इसको लेकर कोई उम्र की बाध्यता भी है कि इस उम्र में लेनी चाहिए या फिर 40 के पार, 30 के पार? नहीं होता। अगर कोई 18 साल का व्यक्ति हो तो वो भी मल्टीविटामिन ले सकता है, लेकिन कुछ लोग कुछ जगह ऐसा होता है जो मल्टीविटामिन के नाम पर कुछ जगह कुछ और दे देते हैं, जो स्टेरॉइड्स होते हैं वो नहीं लेने चाहिए जी। अच्छी कंपनियों केवल मल्टीविटामिन ही लेना चाहिए। बाकी हरी सब्जियों में बहुत विटामिन होते हैं, हरी सब्जियों में, फलों में, दूध में बहुत विटामिन होते हैं। अगर आप मार्केट की कोई चीज नहीं लेना चाहते हैं तो घर में जो सामान है वो लेना चाहिए, वो बहुत अच्छा रहेगा। तो जी योगेंद्र जी, हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गए हैं गुरुग्राम से, सद्दाम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका सवाल क्या है? सर लड़का है मेरा 2 साल का, उसे खांसी 3 दिन से हो रही है सर, दवाई भी ले ली, कोई आराम नहीं मिल रहा है। बुखार भी हो रहा है उसको? हाँ, नहीं बुखार तो नहीं हो रहा, खांसी हो रही है और खांसी के साथ एक साथ में 10 बार करता है वो। उसको एक तो आप एक एंटी एलर्जिक दवाई दीजिएगा और एक होता है नेबुलाइजर, भपारा लगवाना। कहीं पे आप उसको भपारे लगवा लीजिए। अगर आपके मशीन नहीं है तो आप घर पे ही केवल हाथ का भपारा दीजिए, उससे आपको काफी लाभ हो जाएगा। एलर्जी खांसी है। एक बार लिख लेता हूँ सर। अच्छा। भपारा दे दीजिए और एंटी एलर्जिक
कोई सिरप दे दीजिए उसको। चलिए सद्दाम जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं झज्जर से, सतबीर। सतबीर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका सवाल क्या है? नमस्कार जी। पहले मैं जी नमस्कार जी, आपका सवाल क्या है? ऐसा है सर, मैं कलेजे में है ना, कलेजे में राइट साइड में है जी तो ऐसा भारीपन सा उल्टी महसूस होती है। जी ये राइट साइड में, ये पलसनी के नीचे से। जी। और भूख कैसी लगती है आपको? भूख कभी तो कम लगती है, कभी मतलब जैसे ऐसा हो जाता है जैसे ज्यादा लगी भूख ऐसे। उल्टी सी तो नहीं लग रही है आपको? हाँ, कभी कभार बमी सी डाउट होता है। अच्छा, तो सीने के लास्ट साइड में सीने की तरफ हो रहा है या सीने के नीचे हो रहा है, पेट की तरफ? सीने के नीचे नीचे। देखिए, आपके हाल सुन के ऐसा लगता है कि आपके लिवर में कहीं कुछ इन्फेक्शन हो रहा है। तो आपको लिवर का टेस्ट करा दीजिए और एक पेट का अल्ट्रासाउंड करा के देखिएगा, ठीक है, तभी को सलाह दे पाएंगे। चलिए सतबीर जी, बहुत बहुत धन्यवाद सवाल पूछने के लिए। डॉक्टर साहब, एक बात ये है कि बुखार होने पर शरीर का तापमान कितना होना चाहिए, और इसके अगर बात करें तो एक सामान्यतः शरीर का तापमान कितना होना चाहिए? देखिए, एक नॉर्मल तापमान शरीर का 98.4 होना चाहिए जी। स्वस्थ पर्सन का। अगर ये तापमान 99 तक चला जाता है तो कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन 99 के बाद ऊपर जाता है तो फिर आपको एक पैरासीटामोल की टेबलेट लेनी चाहिए। और अगर 101 102 के पास पहुंच जाता है और फिर साथ में आपको गोली लेने के साथ ठंडे पानी से पहुंचना भी चाहिए जी। और बहुत से लोग पैरासीटामोल ले लेते हैं, लेकिन शुरुआत में वायरल के 1-2 दिन में 4 घंटे बाद दोबारा बुखार आ जाता है तो परेशान हो जाते हैं। लेकिन पैरासीटामोल की गोली आप 4-5 घंटे के बाद में रिपीट कर सकते हैं, और यही सबसे सेफ गोली है बुखार के लिए जी। और ज्यादा से ज्यादा तापमान शरीर का कितना हो सकता है, अगर एक हद भी कहें? नहीं, बुखार तो 105 के ऊपर जाएगा तो आदमी बेहोश होने लगेगा। जी। और क्या ऐसी परिस्थितियां भी आती है कि बुखार हो जाने के बाद कि सामान्य बुखार है लेकिन तापमान हद से ज़्यादा है, 103 104, क्या उससे ऊपर अगर चले जाए क्या मौत भी हो सकती है? हाँ, बिल्कुल हो सकती है। अगर यही मैं अभी आपको बता रहा हूं, ऐसी परिस्थिति डॉक्टर साहब कब बनती है? नहीं, किसी भी बुखार, अगर वायरस अगर दिमाग में पहुंच गया जी तो दिमाग का बुखार हो जाएगा और बुखार बहुत ही तेज निकल जाएगा ऊपर। तो बुखार दिमाग में जाने से पहले ही मैंने बताया 102 के ऊपर जाते ही पूरा बदन जो है एक तौलिया भिगो कर पूरा बदन पहुंचना चाहिए। बहुत से लोग खाली पट्टियां रख देते हैं माथे पर, उससे बुखार नहीं उतरेगा। बुखार उतरेगा पूरा बदन पहुंचने से। अगर जाड़े का टाइम है तो सादा पानी से पहुंच दीजिए, और गर्मी का टाइम है तो बर्फ के पानी से पहुंच दीजिए, लेकिन पहुंचने से ही बुखार उतरेगा। 102 के ऊपर फिर गोली ज्यादा काम नहीं कर पाती है, पैरासीटामोल भी नहीं काम कर पाएगी, पहले पहुंचना पड़ेगा। जी। और ऐसे में एक सवाल इसके इधर ये है कि हेक्टिक और सेप्टिक फीवर क्या होता है? हेक्टिक फीवर तो तेज फीवर को कहते हैं। सेप्टिक फीवर होता है जब बॉडी में इन्फेक्शन होता है जी, तो ब्लड में इन्फेक्शन फैल जाता है, उसको सेप्टिसीमिया कहते हैं जी। तो सेप्टिसीमिया जो होता है वो एक तरह का वायरल इन्फेक्शन है जो ब्लड में बहुत ज्यादा हो रहा है और उसकी वजह से बुखार हो रहा है। उस बुखार में जब एक बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपने डायग्नोज कर लिया जी, तो ब्लड से डायग्नोज हुआ तो आपको फिर एंटीबायोटिक देना पड़ेगा उसी के अकॉर्डिंगली, ये पता करके कि इन्फेक्शन कहाँ से हुआ है, और ब्लड में पहुंच गया तो एक बहुत अच्छे एंटीबायोटिक उसको देना पड़ेगा। सेप्टिक फीवर इज इमरजेंसी जी, तो उसका तो बहुत एक पूरा ट्रीटमेंट करना होगा, क्योंकि अगर वो इन्फेक्शन कंट्रोल में नहीं आया तो आदमी जो है सेप्टिक शॉक में चला जाएगा और कुछ भी हो सकता है, तो इट्स इमरजेंसी। डॉक्टर साहब, एक ये भी बात सामने आती है कि विशेष तौर पर किसी राज्य की बात नहीं करेंगे, जैसे देखा जाता है कि चमकी बुखार हो गया और तरह तरह के वायरल और तरह तरह के बुखार होते हैं। ये जो अलग अलग तरह के जो बुखार होते हैं सामान्य बुखार से किस तरह से अलग होते हैं और शरीर को किस हद तक प्रभावित करते हैं, शरीर में किस तरह से बदलाव देखने को मिलते हैं हमें? देखिए, ये सब वायरल फीवर होते हैं, हर वायरस का कुछ एक अपना एक साइकिल होती है जी। अब जैसे कोरोना वायरस आया, ये भी एक वायरस है, लेकिन इस वायरस की खासियत ये रही कि ये ज्यादातर लंग्स पे ज्यादा अफेक्ट करने पड़ा, निमोनिया हो जाता था जो कि बहुत सीरियस होता है। तो ऐसे ही चमकी बुखार आया वो दिमाग पे ज्यादा असर करता था जी, जो बिहार में ज्यादा कॉमन हुआ। तो हर वायरस का अपना एक प्रेफरेंस है और उसके अकॉर्डिंगली वो उस पर्टिकुलर ऑर्गन पर ज्यादा अफेक्ट करता है। अफेक्ट तो सभी जगह करते हैं वायरस, अपना पर्टिकुलर जो है जी।
योगेंद्र जी, अंत में आपसे जानना चाहेंगे कि दर्शकों को आप क्या सलाह देना चाहेंगे कि वे अपनी डाइट में क्या क्या शामिल कर सकते हैं, किस तरह से अपनी इम्यूनिटी को मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि बदलते परिवेश के साथ, बदलते परिस्थितियों के साथ खान पान भी बहुत तेजी से बदल रहा है, जंक फूड की ओर हम ज़्यादा अपना रुझान रखते हैं। जी जी। तो ऐसे में क्या सलाह देना चाहेंगे? मेरा सबसे यही सलाह रहेगा, आज के मौसम में, आज के देखा जाए कोरोना बहुत फैल रहा है, डेंगू बहुत फैल रहा है, कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा घर पर रहें, घर से बाहर कम निकलें, गुनगुना पानी का इस्तेमाल करें और जितना जरूरत हो जरूर भागे, मास्क बाहर निकाल लें, कहीं भीड़ में ना जाए और घर पे जितना भी हो ग्रीन वेजिटेबल ज्यादा से ज्यादा लें। फल खा सकते हैं तो फल खाएं, सेब लें, अनार लें, प्रॉपर नींद लें, फालतू का कोई टेंशन ना लें, कोई डरे नहीं, डरने की कोई बात नहीं है, हर बीमारी का इलाज मौजूद है। तो मेरा यही अच्छा सा अच्छा खाएं, घर में रहें, प्रसन्न रहें और बाहर फालतू ना हो। कपड़े प्रॉपर पहने, ठंड का टाइम है, बच्चों को भी पूरे कपड़े पहनाएं और जो बुजुर्ग हैं वो भी पूरी तरह से कवर्ड होकर नहीं। चलिए योगेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए इस खास कार्यक्रम आपका डॉक्टर में। तो ऐसे में यहाँ पर आपने सुना, हमने विस्तार से चर्चा की कि बुखार के कितने प्रकार होते हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है और बुखार होने के बाद इम्यूनिटी पर कितना हद तक असर पड़ सकता है और किस तरीके से आप अपनी इम्यूनिटी को मजबूत कर सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, अगली बार फिर मिलेंगे किसी और विषय के साथ, तब तक देखते रहिए खबरपार।